ভাবর আই জর ভাব মই মোর ভাব নারে জড়ি জামা ভাব নারে জড়ি জামা মানস আসনে বন্দই নীতি হৃদ সিংহা সনে থামা হৃদ সিংহা সনে থা ন জানই মন্ত্র ন জানই যন্ত্র ন জানই পূজা আরাধনা তন্ত্র অন্তর খোলি ডাকুছি খালি দিবানিসি মুদে মামা দিবানিসি মুদে মামা লোড়া নাহি মোর ধন জনপদ লোড়া নাহি মোর কামনা সম্পদ লোড়া খালি তোর কৃপা মকরন্দ যুগে যুগে থা সাহামা যুগে যুগে থা সাহামা এহুদ করিছি তোতে সমর্পণ এ সকল কর্ম তোহরি ভিয়াণ তো ইচ্ছা পূরণ হেউ এ জনাণ কর তোর ইচ্ছা যাহামা কর তোর ইচ্ছা যাহামা ভাব রাই জর ভাব মই মোর ভাব নারে জড়ি জামা ভাব নারে জড়ি জামা শ্রীমাতা শরণং মম শ্রী অরবিন্দ শরণং মম অনলাইন ডিভাইন গ্রেসরে যোগ দেইথিবা মোর সমস্ত সম্মানস্পদ অপাভাইঙ্কু হৃদয় ভরা স্বাগত অভিনন্দন বন্দে মাতরম ভাই ভুনি মানে পুনি মাঙ্ক কৃপারু আস্থা ভুনি আপন মান সহিত জোড়িবার এক অপূর্ব সুযোগ আজি মতে দেইছন্তি এথিবি মাঙ্ক পাখরে ভুনি আস্থা অপাঙ্ক পাখরে কৃতজ্ঞতা জনাউচি প্রকৃতরে বিশেষ করে মো জীবন চলাপথে মু অনুভব করেছি সেই কথা অনুভব করে মু ভবিষ্যতর মনীষ পুস্তকর ভুলেশ্বর ভয়ঙ্কর সেই কথাটি আজ আপনার পাখে উপস্থাপন করবি যে কথা কি সে কিন্তু শ্রীমা শ্রীঅরবিন্দ এবে অনেক সেই ভবিষ্যৎ মনীষ পুস্তকরে তাঁর এই লেখাটি তাকে মু আপনার পাখে আজ আলোচ্য বিষয় রাখিছি যে মা শ্রীবৃন্দ এবে অনেক আমি জানু অসত মাং সদ্গময় তমস মাং জ্যোতির্গময় মৃত্যু মাং অমৃতঙ্গময় বৈদিক যুগর মনীষ জাতির এই আশ্রয় চালি আসছি মনীষ অসত্যর সত্য অন্ধারু আলোক ও মৃত্যুর অমরত্বক দিগরে যাওয়াই চাহি আসিছি মনীষ অমর হবার বিশ্বাস কু হরাই নাই সেইপাই মনীষ প্রতিদিন দেখুছি তা সামনারে তা সম্মুখে হাজার হাজার লোক মৃত্যু করছেন মৃত্যুরে বরণ করছেন নিজ মধ্যে জানুছি সেদিন মরিব তথাপি সে বঞ্চিবাকু প্রয়াস করুছি চাহুছি সেইপাই যেতেবেলে পাণ্ডব মানে বনবাস করুথিলে সেই সময়ে যক্ষ যেতেবেলে যুধিষ্ঠিরকু পচারিথিলে যে প্রকৃতরে জীবন রহস্য কোণ সেতেবেলে যুধিষ্ঠির উত্তর দিয়েছিলেন এই মৃত্যু হচ্ছে আশ্চর্য বলে কহিলে এবং যে যক্ষ রাজা সন্তুষ্ট হয়ে তাঁর চারি ভাই রক্ষা করে বঞ্চাইলে খালি মনীষ কাহি রাক্ষস অসুর সমস্তে অমরত্ব চাহান্তি ভাই ভী মানে দুনিয়ারে কেহি হলে মরিবাকু চাহান্তি না ঠিক সেইপরি এ মনীষ কাহি রাক্ষস অসুর সমস্তে অমরত্ব চাহান্তি সৃষ্টির প্রথমে যেতবে দেব মানব সমুদ্র মন্থন কলে বিষ বাহারা আমি জাণু মহি পর্বত রক্ষি যেত মন্থন হল বাহারা সমুদ্রর বিষ দেবদেব মহাদেব সেই বিষক পান কলে এই জগৎকু রক্ষা করা কিন্তু তাপরে পরে সেই বিষ পরে পরে বাহারি অমৃত তাকে অসুর বা দানব কু দিয়া যাই নথিলা সেই অমৃতর চাবিকু ভবিষ্যৎ যুগর মনীষ জাতি পাই প্রস্তুত অধিকারী পাই ঋষি মানে তাকে গ্রহণ করেছিল
এই কলিযুগরে যে মন্থন চালিছি সেই সেই ফলাহল বিষকু জগতর মঙ্গল পাই শ্রী অরবিন্দ পান করি নূতন যুগর আগমন পাই পথ সুগম কলে সেথিপাই কবি গায়ে তুমি নিখিল বন্দনীয় গুরু শ্রী অরবিন্দ প্রিয় অতি মানসর জ্যোতি ভাস্কর প্রেমর প্রণতি নিয় দিব্য জীবন লাগি দিব্য জীবন লাগি তুমি অবচেতনার রুদ্ধ দুয়ারে সজরে দেইছ ভাঙ্গি অশেষ যাতনা সহি অশেষ যাতনা সহি নিঃশেষ করি নরকর লীলা স্বর্গ কলয়ে বহি প্রকৃতরে এই কলিযুগের যে মন্থন চালিছি সেই সেই উত্তর হড়াহড় বিষকু জগতর মঙ্গল পাই শ্রী অরবিন্দ পান করি নূতন যুগর আগমন পাই পথ সুগম কলে শ্রীমা কহিছন্তি লোকে জানতে নাই এ পুথি পাই শ্রী অরবিন্দ কি মহান আত্মাবলী দেলে বর্ষে পূর্বরু মু যেতবে তাঙ্ক সহিত বিভিন্ন বিষয়ে আলোচনা করছিলি বর্ষে পূর্বরু মানে শ্রী অরবিন্দ 1950 ডিসেম্বর 5 যেতবে দেহত্যাগ করছন্তি ষোলশরে সারিছন্তি তা পূর্বরু তথা 1995 মা শ্রীঅরবিন্দঙ্কর কথোপকথন হয়েছি এবং সে কহুছন্তি মা কহুছন্তি বর্ষে পূর্বরু মু যেতবে তাঙ্ক সহিত বিভিন্ন বিষয়ে আলোচনা করছিলি মু প্রকাশ কলি যে মু অনুভব করুছি যে মতে শরীর ছাড়ি হব মা কহুছন্তি পরম প্রভু শ্রীঅরবিন্দ পাখরে যে হে প্রভু জগতর মঙ্গল পাই মু এ স্বর এই স্থূল শরীরকু বিসর্জন দেবি সে খুব দৃঢ় স্বরে কহিলে না ইয়া কেবে বি হই পারিব নাই পরম প্রভু শ্রীঅরবিন্দ মা যেতবে কহুছন্তি মু সমস্ত জগতর মঙ্গল পাই এ স্বর বিসর্জন করিবি শ্রীঅরবিন্দ জোর করি কহুছন্তি না তুমি এ স্বরকু বিসর্জন করবেনি সে খুব দৃঢ় স্বরে কহিলে না ইয়া কেবে বি হই পারিব নাই যদি এই রূপান্তর পাই দরকার পড়ে তেবে মু যিবি অতিমান অবতরণ ও আম রূপান্তর যোগকু তুমি পূর্ণ করিব যেটা কি মাদার্স সেন্টিনি ভলিউম 13 পেজ 8 লেখা হয়েছে এ কহিবার মানে হচ্ছে শ্রী অরবিন্দ পুরাপুরি কহিলে যে মাঙ্কর শরীর হচ্ছে পূর্ণ যুগর পথর পথিক পাই অতিমান শক্তিকে বিশ্ব বাতাবরণে খেলিবা পাই পুরাপুরি ফিট তেণু সে মাঙ্কু কহিলে তুম দ্বারে কার্য হয়ে পারিব মু যদি অতিমানস অবতরণ ও আম রূপান্তর যোগকু তুমি পূর্ণ করিব বলি শ্রী অরবিন্দ পুরা নির্ভর প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলে শ্রী অরবিন্দ জানিছিলে যে মাঙ্ক শরীর তাঙ্ক শরীর অপেক্ষা এই রূপান্তর কাম করিবা পাই উদ্দিষ্ট তাহলে বর্তমান কথা হলা তাহলে এই শ্রী অরবিন্দ কহিদেলে যে মাঙ্ক শরীর হচ্ছে পূর্ণ মানে ফিট পুরাপুরি সম্পূর্ণ ভাবে যোগ্য এ রূপান্তর কার্য করবে শ্রী অরবিন্দ এক চিঠি উত্তরে লিখিছন্তি মু কোনসি উচ্চস্তর স্বর্গরে রহি কার্য কার্য ব্যস্ত নুহে যাহা মু আশা করুথিলি এটি কহুছন্তি শ্রী অরবিন্দ এক চিঠি উত্তরে লিখিছন্তি মু কোনসি উচ্চতর স্বর্গরে রহি কার্যতার ব্যস্ত নুহে যাহা মু আশা করিছিলি বরং এহা বহু সকল বিপরীত প্রান্ত যাহাকি যাহাকি নক সেথিরে মতে বুড়ি যাওয়াকু পড়িব এই দুইটি কথা মধ্যে সেতু গড়িবা পাই কিংবা মো কামরে এক অঙ্গ ইহার সম্মুখীন হওয়া পড়িব সেই শ্রী অরবিন্দ কহুছন্তি তাঁকর গডস লেবরে কহুছন্তি সে যে আনিব স্বর্গ রাজ্য এই রসা তলে বুড়িবাকু হেব তার নকর অতলে সহিবাকু হেব তার ভূপ্রকৃতি ভার চালিবাকু হেব পথ মর্ম যন্ত্রণারে প্রকৃতরে সাবিত্রী মধ্যে অছি উল্লেখ যে নরকর দ্বার দেই স্বর্গকু যিবা পড়িব থ্রু হেল উইল রিচ হেভেন অতএব এই কলিযুগরে শ্রী অরবিন্দ হলে নীলকণ্ঠ নিজ হাতরে নিজে মহাদেবঙ্ক পরি সমস্ত কষ্ট যাতনা সহ্য করি এ জগতর মঙ্গল পাই নিজ হাতরে অমরত্বর চাবি মধ্যে স্থূল মানে অমরত্ব করিথিলে এই অমরত্বর চাবি মাঙ্কু সে প্রদান করিথিলে কলিযুগর অসুর আমি জানু কলিযুগর অসুর লর্ড অফ ননসেন্স হিটলর মাতাকু বহুত কষ্ট দিয়েছিলে মাঙ্কু বহুত কষ্ট দিয়েছিলে মা গৃহবিদ্যারে তাকু নিপাত করি এবং আমি জানু দ্বিতীয় বিশ্ব মহাযুদ্ধরে মা কিপরি লীলা করি পরমপ্রভু শ্রীঅরবিন্দঙ্কর পরামর্শ ক্রমে হিটলরকু দমন করিথিলে সে তো অসুর থিলে এবং তাহা পরে পরে আমি জানু
अल्जीरिया रे मांकर कथा मा गुह विद्या शिक्षा करिया पई से जाउ चंती तेओ को पाख को एवं तेओ जे की मां को तांको हातरु से अमृतत्वर चाबी काठी नेवा पई प्रयास करूची एवं मां मध्य गुह विद्या बल रे सहाय्य रे मां 12 टी सूक्ष्म शरीर छाड़ी शेष रे जे चेतना स्थल रे पहुंची थिले से दिगरे से एक छोटो बाक्स देखिबा को पाइले सेथिरे किछि लेखा थिला मां पढ़ी पारिले नाही एवं किंतु भाबिले जे एही बाक्स तें जदि मु ए बाक्स टी तें को दे ताहाले पृथ्वी रे घोर अनिष्ट घटिबो एवं असुर राज्य दमनलीला चलिबो तेनु मां मन कथा मां सेही तेंकर मन कथा जानी से तांको देले नाही एही कथा तेओ जानिले तांको गुरु जानिले तेनु से चाहिले तेओ मां को मारिबा पई प्रचार एवं प्रयास कले किंतु मां तांकर शक्ति बल रे तांकर भगवती शक्ति बल रे मांकर काली काली मूर्ति बल रे से निज को रक्षा कले एवं सेही बाक्सर सेही कुनी थरे से निज शरीर को फेरि आसिले एवं ता परे मां को से मां तेओ कहले तमे ताले कोन से अविकल नक्षाटी करि परिबो जे नक्षाटी तमे सुख शरीर 12 टी शरीर छाडी जाइतिलो से नक्षाटी करि परिबो मां ताको चित्रकाठी जणैले तेंकु एथिरे मांकर नाम मीरा जोटा की देवनगर भाषा ता लेखाइतिला जे ऋषि माने आगरु ही एई अमृतत्वर चाबीकाठी रखीतिले तार अधिकारी जे जे मीरा ए कथा अल्जीरिया रे घटना सेतेबेले तेओ जानिथिले किंतु तेंकु से हासिल करबा को देले नै कारण जानिथिले तेओ जदि ताको ग्रहण करे ताहाले समग्र विश्व रे एक अंधार राज्य प्रतिष्ठित हो असुर राज्य प्रतिष्ठित हो मां जेतेबेले पंडितेरी आसिले एही चाबी कथा श्री अरविंद को कहिले श्री अरविंद कहिले तुम्हें एही चाबी आनी पारिबो मां पुनी 12 टी शरीर श्री अरविंद पाखरे को छाड़ी एवं जाई श्री अरविंद हाथ में एही अमृतर चाबी को देथिले पंडितेरी थिला बेले तेणु ये वर्तमान प्रश्न मां श्री अरविंद अमृत चाबी पई मध्य किए हेले काही कि अमर हेले नाही बर्तमान प्रश्न हला जदि मां श्री अरविंद ए अमरत्वर चाबी पाइले जोठे मृत्यु नाही ताले से माने काही कि दि अमर हेले नाही ए साधारणत अमनर प्रश्न उठिबो एवं इदि से कहउचंदी मां श्री अरविंद निज पई किछि भी चाहि नाहंती से माने जहा किछि करिचंती ओ करुचंती एई मानव समाज पई to raise the earth life to light divine दीप पार्थिव जीवन को दिव्य जीवन तुलिया पई आमे पृथ्वी को आसीउ एही पृथ्वी वातावरण रे अमृतत्वर चाबी रखी दे गले जे अग्रदूत दल उच्च शक्ति संपन्न मनुष्य समाज पई मां श्रीमंद कृपारु एही चाबी को व्यवहार करी एही पृथ्वी रे आमर साधना रचना करले सेही जो चाबी टी आणिकरी मां दिव्य जननी श्री अरविंद हाथ में देले एवं जा फल रे ए पृथ्वी रे अमृतत्वर वातावरण खेलीगला अतिमानसर वातावरण खेलीगला सेतिपाई के कहउचंती श्री अरविंद निज पई किछि भी चाहि नाहंती से माने चाहि चंती से माने जहा किछि करिसंती एवं करुचंती एई मानव समाज पई ए सबुटो भाई भणी माने श्री अरविंदकर बड़ दान होउची मां कणी प्रतिष्ठा करबा एई पृथ्वी वातावरण रे अमृतत्वर चाबी रखि देई गले जे अग्रदूत दल शक्ति बल रे मनुष्य समाज पई मां श्रीमंद कृपर एही चाबी को व्यवहार करी एही पृथ्वी रे साधना रचना करिवे आमे जानु एटे उदाहरण देकर कहुचु कहउची बुद्ध निर्वाण पथ रचना करी निजे निर्वाण होई नथिले देखंतु बुद्ध जे कि निर्वाण पथर रचिता से निजे निर्वाण होई नथिले पृथ्वी रे अन्य मान को निर्वाणर पथ देखाई बा पई तांक चेतना एही पृथ्वी वातावरण रे अमर होई रहिछि बुद्ध जे कि निर्वाण पथर पथिक से समस्त को निर्वाण पथ देखैछंती किंतु तांक चेतना एही पृथ्वी वातावरण रे अमर होई रहिछि सेही निर्वाण चेतना आज पृथ्वीर वातावरण रे श्री राम श्री कृष्ण जीशु शंकर चैतन्य श्री राम कृष्ण परमहंस रामकृष्ण परमहंस स्वामी विवेकानंद समस्त तांको चेतनारे जीवित अछंती अन्य मान को पथ देखा पई आज भी जदि श्री रामकृष्ण
श्रीरामको गुरु भावरे माने से तुमको देखा दे तुमर आर्थिक उन्नति घटाइबे जदि आमे जदि भाई भणी माने श्रीरामचंद्र को मध्यप श्रीरामचंद्र को आम गुरु भावरे मानिबा आमको मध्य परम प्रभु मध्यपुरुष श्रीरामचंद्र आमको पथ देखाइबे ए आठम पथर उन्नति घटाइबे वर्तमान कथा हला मा श्री अरविंद को विषय रे से माने कोन उपरिलुक्त महापुरुष को परि ना किछि तफत अछि बर्तन हमर प्रश्न आसिला जो जो बुद्ध जो जेसिस्थायस्ट जो श्री रामकृष्ण परमहंस जो स्वामी विवेकानंद जो कथा उपरे कहउछि से माने कोन आम से माने कोन आम मा से माने कोन प्रकृति रे माने ई महाश्रीमंद कोन टाकपुरी वर्तमान कथा हला महाश्रीमंद को विषय रे से माने कोन उपरलिखित महापुरुष को परि ना किछि तफत अछि स्वतंत्र आकाश पाताल तफात देखंतु भाई भणी माने आकाश पाताल तफात विवेकानंद चेतना अर्थात तांगर व्यक्तिगत मन भगवत प्राप्ति करी दिव्यता प्राप्त करिसंती तांकर ही मानस चेतना पृथ्वी को छाड़ी जीवा नहीं से अन्य मान को आध्यात्मिक पथरे चालीबार प्रेरणा देबे किंतु तांक चैत्यसता लाभ करि नै पुणि से निजे विवेकानंद को भक्त होई पारिसंती तांकर चैत्यसता को अधिक विकसित होइथिबो तेबे तांकर पूर्व मानस चेतना को सांगरे नै जाई पारंती एटे कथा हला एटे कहिबा को जाउछु आमे जे प्रकृतरे विवेकानंद जो चेतना थिले जणे जदि सेही चेतना रहिबो से आध्यात्मिक पथरे विकास करि परिबो किंतु ए जो रूपांतर कथा ए जो पूर्णांग तत्वर कथा ताहा हेई पारिबो नाही तेबे तांकर पूर्व मानस चेतना को सांगरे नै आसी पारंती तेबे केवल गोटिए गोटिए जन्म रे विकसित हवा हुए पर जन्म रे मध्य हो जाए ना प्रकृत बंधु माने चेतनार यही जो चैत्यसतार विकास केवल गोटे जन्म रे विकसित होने जन्म जन्मर तपस्या फल आज आम यही स्तर को आसीचु एवं चैत्यसतार विकास होटे कहुची प्रत्येक मनीष भितर थिबा तार चैत्यसता सर्वदा भगवान सहित एकीभूत हब हो रही थाए तेणु आम को निज को से पृथ्वी वातावरण छाड़ी जापारती नहीं जन्म जन्मतर यही विकास ये पृथ्वी को आसवा पड़े एवं भगवान काम आम को भगवान स्थिर करहुची मन रख भागवत कर्म भागवत अभिनेत तुमको तुम जीवन दिहाई माँ श्रीअरविंद क्षेत्र में सेमानकर शरीर चेतना सूक्ष्म भौतिक चेतना भगवत प्राप्ति करि पारिथिले तेणु से माने आज सूक्ष्म भौतिक चेतन मध्य अमर हो पारिछन्दि देखंतु भाई भणी माने मां श्रीअरविंद क्षेत्र में सेमानकर शरीर चेतना सूक्ष्म भौतिक चेतना भगवत प्राप्ति करि पारिथिले तेणु से माने आज सूक्ष्म भौतिक चेतना मध्य अमर हो रहिछन्दि जहा कि आगरु कौनसी महापुरुष द्वारा हो पारि नाही से माने अति निकटे आम पाखे रही माँ कहले श्रीअरविंद श्रीअरविंद इज एमंग आस एंड रिवील्स हिमसेल्फ टू दोज हु आर रेडी टू सी एंड हियर हिम ब्लेसिंग दि मदर श्रीअरविंद इज कन्स्टाटली एमंग आस श्रीअरविंद आम सहित अच्छा जीवंत भाव अच्छा एंड रिवील्स हिमसेल्फ निज को से व्यक्त करू दोज से हु आर रेडी टू सी एंड हियर हिम जो मैंने देखा चाहते शुणा चाहते माँ ब्लेसिंग कर पुणी श्रीअरविंद कहते माँ का विषय यू आम जाना जे माँ श्रीमंद अच्छा श्रीमंद कहते लव दि मदर अलवेज बिहेव एज इफ सी आर लुकिंग एट यू इंडीड सी इज प्रेजेंट माँ को भल पाओ माँ को सदा बेले भल पाओ एपरी आचरण कर जपरी से देखुं बास्तव में से अच्छा आम सचेतन हेले तांकु देखि परिबा अन्य चेतन रही पृथ्वी रूपांतर हो पार ना माँ देखिंट माँ कहते जे मनीष हाथी मध्य अमर हो रही पार जड़े बड़ पियोन बादक पियानो बादक सूक्ष्म भौतिक हाथी आसी अन्य व्यक्ति हाथ में प्रवेश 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 कले
से पियन बजाई पारिबो एवं चरम पूर्णता प्राप्त मध्य अमरत्व प्राप्त होई पारिबो एटी मांकर कहिबार उदाहरण होची मां कहउचंती जणे जदि मां श्रीअंद चेतना रे बास करिवो से जदि प्रकृत रे पियन बजाई न पारुची तथापि जदि गोटे अदृश्य हात जे कि संपूर्ण भरे पूर्णता प्राप्त करिची पियन बजेबारे से जदि ता हातडी छुई दिए ताले सेई चेतना से जदि बास करिवो ताले मांकर सेई बड़ हातडी आसी पियन पियन बजुथवा बाटक को एक भौतिक आसी धन्य एवं अन्य व्यक्ति को हातरे प्रवेश करी पियन बजे पारिबो जा फले रे चरम पूर्णता प्राप्ति होई पारिबो ता माने मांकर जदि ब्लेसिंग रहिबो मांकर जदि आशीर्वाद रहिबो आमे जदि प्रकृत रे मांकर चेतना रे सदा सर्वदा रहिबा एवं मांकर बिना हमर जीवन नाही आमे सदा बले अनुभव करबा विथ मदर आई एम हीरो विदाउट मदर आई एम जीरो मां बिना मोर जीवन नाही मां होचंती मोर प्रकृत दिशारी श्रीअरविंद को विषय रे मां कहचंती श्रीअरविंद सर्वदा सूक्ष्म भौतिक स्तर रे रहिचंती ओ से एठारे पूर्ण कार्यरत मु तांकु प्राय सबु दिने देखे गतकाले राती रे मु तांको सहित प्राय अनेक घंटा बिताईची एटा मां कहचंती श्रीअरविंद विषय रे श्रीअरविंद सर्वदा सूक्ष्म भौतिक स्तर रे रहिचंती ओ से एठारे पूर्ण कार्यरत मु तांकु प्राय सबु दिने देखे गतकाली राती रे मु तांको सहित प्राय अनेक घंटा बिताईची जदी तुमे सूक्ष्म भौतिक स्तर रे सचेतन हुओ तेबे तांको निश्चित रूपे देखी पारिबो से जहाकु प्रकृत शरीर बोली कहंती एही शरीर अतिमान चेतना लाभ करी लाभ करिची जोटे की एही एही कथाटी मा मदर्स कलेक्शन वॉल्यूम 13 रे पेज 13 रे लिखि चंती जे कहू चंती श्रीअरविंद सर्वदा सूक्ष्म भौतिक स्तर रे रही चंती ओ से सेठारे पूर्ण कार्यरत मु तांकु प्राय सबु बेले देखे गतकाली राती रे मु तांको सहित प्राय अनेक घंटा बिताईची जदी तुमे सूक्ष्म भौतिक स्तर रे सचेतन हुओ तेबे तांकु निश्चित रूपे देखि पारिबो से जहाकु प्रकृत स्वर बोली कहंती एही शरीर अतिमान चेतना लाभ करिबो स्थूल शरीर जहा करी पारे ना एही सूक्ष्म शरीर सहे गुण कार्य करी पारे देखंतु भाई भणी माने स्थूल शरीर जहा करी पारे ना श्रीअरविंद जीवित अवस्था रे थिला बेले फिजिकल बॉडी रे थिला बेले जहा करी पारे नथिले श्रीअरविंद डिपार्चर परे 1950 मसीह डिसेंबर 5 परे ई तांकरी सूक्ष्म शरीर सहे गुण कार्य करी पारे मां कहिचंती श्रीअरविंद स्थूल शरीर अपेक्षा अधिक कर्म अधिक शक्ति लाभ करिचंती एही सूक्ष्म शरीर रे एति पई से एही शरीर विसर्जन कले एही भावे कार्य करिवार आवश्यक थिला सेति पई से एही शरीर विसर्जन कले एति पई आवश्यक थिला 20 डिसेंबर 1972 रे श्रीमा तांको निज विषय रे समान कथा कहिचंती शरीर बिना मो काम सहज रे होई पारिबो देखंतु भाई बणी माने निजे मां कहिचंती 20 डिसेंबर 1972 रे ता माने तांकर देह त्यागर 11 मास पूर्वरु शरीर बिना मो काम सहज रे होई पारिबो कारण शरीर थिबारु केवल जणे व्यक्ति को देखि पारुची मो फिजिकल बॉडी थिबारु आई कैन सी ओनली वन मैन कारण सब कहउचंती कारण शरीर थिबारु केवल जणे व्यक्ति को देखि पारुची किंतु शरीर बिना मु मोर 100 संतान को विभिन्न स्थान रे भेटी तांकु सहाय्य करि पारिबी आम रूपांतर जोगर जोगरे भौतिक अमरत्व यहार मूल नुही देखंतु भाई बणी आम रूपांतर जोगरे आमे जो जोग पतरे साधना करिचु जो रूपांतर जोगरे भौतिक अमरत्व यहार मूल नुही यहा रूपांतर पथर एक परिणाम मात्र मध्य माधव पंडित एक उत्तरे कहिथिले श्रीअरविंद एही अमरत्व को खूब कम गुरुत्व देउथिले से जहा कहुथिले ता हेउची मृत्यु उपरे विजय विक्ट्री टू दि डेथ शरीर पृथ्वी को छाड़िबो शरीर रखिबो कि छाड़िबो ताहा
ନିଜ ଇଚ୍ଛାରେ ହେବ ଏଟା ମାଧବ ପଣ୍ଡିତଙ୍କ ଉକ୍ତି ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଏହି ଅମରତ୍ୱକୁ ଖୁବ୍ କମ୍ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଉଥିଲେ ସେ ଯାହା କହୁଥିଲେ ତାହା ହେଉଛି ମୃତ୍ୟୁ ଉପରେ ବିଜୟ ଶରୀର ରଖିବ କି ଛାଡ଼ିବ ତାହା ନିଜ ଇଚ୍ଛାଧୀନ ହେବ ଯେମିତି ଭୀଷ୍ମ ତାଙ୍କର ଇଚ୍ଛାଧୀନ ମୃତ୍ୟୁକୁ ହୋଇଥିଲା ପ୍ରକୃତରେ କହିବାକୁ ଗଲେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଏହି ବିଜୟ ପ୍ରାପ୍ତ କରିପାରିଥିଲେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କୁ ପଚାରିଥିଲା ଆପଣ ମୃତ୍ୟୁ ଉପରେ ବିଜୟ ହାସଲ କରିଛନ୍ତି କି ଜଣେ ଶିଷ୍ୟ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କୁ ଠିକ୍ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁର କିଛି ମାନେ କିଛି ମାସ ପୂର୍ବରୁ ଆପଣ ମୃତ୍ୟୁ ଉପରେ ବିଜୟ ହାସଲ କରିପାରିଛନ୍ତି କି ସେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ଏପରିକି ଯଦି ମୁଁ ଏକକ ବିଷ ପାନ କରେ ତଥାପି ଏହା ମୋତେ ମାରିପାରିବ ନାହିଁ ଦେଖନ୍ତୁ ସେମାନେ କହୁଛନ୍ତି ସେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ଏପରିକି ଯଦି ମୁଁ ଏକ କପ୍ ବିଷ ପାନ କରେ ତଥାପି ଏହା ମୋତେ ମାରିପାରିବ ନାହିଁ 1950ରେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କୁ ରୋଗ ଆକ୍ରମଣ କଲା ସେ ନିଜକୁ ଆରୋଗ୍ୟ ପାଇଁ ମନା କଲେ ଆଜ୍ଞା ଆପଣ କାହିଁକି ଏହାକୁ ଆରୋଗ୍ୟ କରୁନାହାନ୍ତି ସେ କହିଲେ ତୁମେ ବୁଝିପାରିବ ନାହିଁ ସେ ତ ପରମପ୍ରଭୁ ଏମିତି ମେଡ଼ିସିନ ବି ମନା କରୁଥିଲେ ଏବଂ ଯେତେବେଳେ ରୋଗରେ ପଡ଼ିଥିଲେ ସାଧକମାନେ କହିଲେ ଯେ ପ୍ରଭୁ ଆପଣ କାହିଁକି ଯୋଗ କ୍ରିୟା ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ଆପଣ ଆରୋଗ୍ୟ ହେଉନାହାନ୍ତି ଏଥିରେ ସେ କହିବାର ରହସ୍ୟରେ ସେ କହିଲେ ଯେ ତୁମମାନେ ଏହାକୁ ବୁଝିପାରିବ ନାହିଁ ସେ ନିଜକୁ ଆରୋଗ୍ୟ ପାଇଁ ମନା କଲେ ଆଜ୍ଞା ଆପଣ କାହିଁକି ଏହାକୁ ଆରୋଗ୍ୟ କରୁନାହାନ୍ତି ସେ କହିଲେ ତୁମେ ବୁଝିପାରିବ ନାହିଁ ମା କହୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ଶରୀର ତ୍ୟାଗ ଉତ୍ତରେ ସତ୍ୟ ଚେତନା ଅତିମାନ ଚେତନା ପୃଥିବୀପୃଷ୍ଠରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ନ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପୃଥିବୀ ବାତରଣ ଛାଡ଼ିବେ ନାହିଁ ଏଇଟା ମା କହିଛନ୍ତି ମଦର୍ସ ସେଣ୍ଟ୍ରିନ୍ ଭଲ୍ୟୁମ୍ 13:6ରେ ମା କହୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ଶରୀର ତ୍ୟାଗ ଉତ୍ତରରେ ସଚେତନ ଅତିମାନ ଚେତନା ପୃଥିବୀପୃଷ୍ଠରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ନ ହେବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପୃଥିବୀ ବାତାବରଣକୁ ଛାଡ଼ିବେ ନାହିଁ ତାଙ୍କୁ ଫେରି ଆସିବାକୁ କହିଲେ ସେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ମୁଁ ଏହି ଶରୀରକୁ ଜାଣିଶୁଣି ଛାଡ଼ିଛି ମୁଁ ଏହାକୁ ପୁଣି ଗ୍ରହଣ କରିପାରିବି ନାହିଁ ମୁଁ ପୁଣି ଅତିମାନ ଧାରାରେ ନିର୍ମିତ ପ୍ରଥମ ଅତିମାନ ଶରୀରରେ ରୂପେ ଆବିର୍ଭୂତ ହେବି ଏଇଟା ମାଙ୍କୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଲେ ଯେ ମୋ ଏ ଶରୀରକୁ ଏହି ସ୍ଥୂଳ ଶରୀରକୁ ବିସର୍ଜନ କରିଛି ମୋ ଇଚ୍ଛାରେ ଏବଂ ସେ କହିଲେ ଯେତେବେଳେ ମା ଅନୁରୋଧ କଲେ ହେ ପ୍ରଭୁ ତୁମେ ଫେରିଆସ ସେ କହିଲେ ସ୍ପଷ୍ଟ ଭାବରେ ଉତ୍ତର ଦେଲେ ମା ମୁଁ ଏ ଶରୀରକୁ ଜାଣିଶୁଣି ଛାଡ଼ିଛି ମୁଁ ଏହାକୁ ପୁଣି ଗ୍ରହଣ କରିବି ନାହିଁ ମୁଁ ପୁଣି ଅତିମାନ ଶରୀରରେ ନିର୍ମିତ ପ୍ରଥମ ଅତିମାନ ଶରୀର ରୂପେ ଆବିର୍ଭୂତ ସେଥିପାଇଁ କୁହାହେଉଛି ଯେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଛନ୍ତି ଆଇ ୱିଲ୍ କମ୍ ଇଜ୍ ସୁପ୍ରମେଣ୍ଟ ଟାଇମ୍ 1950 ଡିସେମ୍ବର 5ରେ ତାଙ୍କର ସ୍ଥୂଳ ଶରୀରକୁ ବିସର୍ଜନ କରିଥିଲେ ଯାହାଫଳରେ ଅତିମାନ ଚେତନା ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ସ୍ଥୂଳ ଜଗତରେ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ହେଲା ଯେପରି ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ 1926 ନଭେମ୍ବର 24ରେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ଅଧିମାନ ଚେତନା ଆଣିଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କ ଚେତନା ଆଣିଲେ ଯାହାକି 5 ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ଆବିର୍ଭାବ ହୋଇଥିଲା ସେହି ଚେତନାକୁ ସ୍ଥାୟୀ ଭାବରେ ପୃଥିବୀରେ ପଦାର୍ପଣ କଲେ ଯାହାଫଳରେ ଏ ମଣିଷ ଯୁଗ ଉପରେ ଜାଣିଲା ଏ ଜଗତ ଯୁଗ ବୋଲି କ'ଣ ଜାଣିଲା ଏବଂ ଭଗବାନ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଆଡ଼କୁ ଆଗ୍ରହ ହେଲା ଠିକ୍ ସେହିପରି 1950 ଡିସେମ୍ବର 5ରେ ତାଙ୍କର ସ୍ଥୂଳ ଶରୀରକୁ ବିସର୍ଜନ କରିଥିଲେ ଯାହାଫଳରେ ଅତିମାନ ଚେତନା ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ସ୍ଥୂଳ ଜଗତରେ ପ୍ରକାଶିତ ହେଲା ସମ୍ଭବ ହୋଇପାରିଲା ଏହି ଅତିମାନସ ଚେତନାକୁ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦ ସେହି ଶରୀରରେ 5 ଦିନ ରହିଲା ତାହା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ମାଙ୍କ ଶରୀରରେ ପ୍ରବେଶ କଲା ମା ଯେତେବେଳେ ଏହି ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣମୟ ଆଲୋକ ଅବତରଣ କଥା ଡକ୍ଟର ସାନେଲଙ୍କୁ କହିଲେ ସେ କହିଲେ ମା ମୁଁ ତ କିଛି ବୁଝିପାରୁନାହିଁ ମା କହିଲେ ଯେ ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସୁନେରୀ କିରଣ ଅଛି ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର କୌଣସି ମୃତ୍ୟୁର ଚିହ୍ନ ଦେଖାଯାଉନି ଡକ୍ଟର ସାନେଲ ଯିଏକି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କୁ ଚିକିତ୍ସା କରୁଥିଲେ ଡକ୍ଟର ସାନେଲ କହିଲେ ମା ମୁଁ ଏ କିଛି ଦେଖିପାରୁନି କ'ଣ ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣମୟ ଆଲୋକ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର କଥା ତାପରେ ମା ଡକ୍ଟର ସାନେଲଙ୍କ ମସ୍ତକ ସ୍ପର୍ଶ କଲେ ଏବଂ ଦିବ୍ୟ ଦୃଷ୍ଟି ଦେଲେ ଯାହାଫଳରେ ଡକ୍ଟର ସାନେଲ ଜାଣିପାରିଲେ ଯେ ଏକ ସୁବର୍ଣ୍ଣ ଜ୍ୟୋତି ପରମପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ଶରୀରରେ ପ୍ଲାବିତ ହେଉଛି 5 ଦିନ ଧରି ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କ ଶରୀର ସତେଜ ଥିଲା କୌଣସି ବିକୃତ ଲକ୍ଷଣ ଦେଖାଲାନି ସେହି ସମୟରେ ପଣ୍ଡିଚେରୀ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆଶ୍ରମବାଲାକୁ କହିଥିଲା ଯେ ଗୋଟେ ଆଶ୍ରମବାଲା ପାଲା ଲାଗୁଛନ୍ତି ଗୁଡ଼ାଏ ଏ ଟିମ୍ ଅଫ୍ ଡକ୍ଟର ଯାଇ ଡାୟାଲିସିସ୍ କଲେ ମା ଯାହା କହିଥିଲେ ଯେ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର ଶରୀର କୌଣସି ଡିକମିସନ୍ ନାହିଁ ତାହା କଥା ହେଲା ଏବଂ ସେହି ଶରୀର 5 ଦିନ କାଳ ରହିଲା ତାପରେ ଆପଣମାନେ ଜାଣନ୍ତି ସେହି ସୋନେଲି କିରଣ ସେହି ସୁବର୍ଣ୍ଣମୟ ଆଲୋକ ଶ୍ରୀ ଅରବିନ୍ଦଙ୍କର ଧୀରେ ଧୀରେ ମାଙ୍କ ପାଦ ଦେଶ ରହି ମାଙ୍କ ପାଖକୁ ଗଲା
tapi si soreku Desember 9 tarikh retaku 1950 mosari taku samadhi Kusoguri kemarin rupan terhui thila, cetana oti mana cetana laku kuri thila. Siaran ini lekhi dili jei, ya ikhan ta abusya kau, jahat dara oti mana so, ya prithi bre, stai bhavare, prathisto hui paribo. Ita jodha ki ma, tangkar volume egarre, dis onset pesuri, onnya kau bani re, ma, pohuchanti, mor purno rupe, onnuva phela jei, muja pure kau, sisu sadruso, Bhagavan bahu pasare. आबद्ध होई रही छी यहा यहा अत्यंत चमत्कार जे मा कहचंदी जे मु सते जे पुरी एक शिशु भाव रे रही छी एवं तांको कोळ रे रही छी मा एही रूपांतर शरीर को मार्च 24 तारीख 1972 रे प्रथम देखिया को पाइथिले मा एटी कहचंदी एही रूपांतर शरीर को मार्च 24 1972 रे प्रथम देखिया को पाइथिले आज भोर समय रे प्रथम थर पई मो शरीर को देखिबा मु जाने नहीं जे या अतिमानस शरीर बा किपरिया कहबा को हेबो एक मध्यवर्ती कालीन शरीर एई शरीर थिले एई शरीर थिला लिंगहीन या एक नारी बा पुरुष शरीर या एक नारी बा पुरुष शरीर नथिला या पतला सुंदर थिला मु देखी थिली मु एई परी देखा जाऊ थिली आमे जानो जो अति मानस शिशुटि आथिबो से हब कोन सेक्स नथिबो इते सुंदर थिबो प्लास्टिसिटी थिबो इते माने जोठी चाहेले से जाई परिथिबो सब किछि वातावरण को से सही कर पाथिबो मा ए कथा कहउचंदी जे जे कहउचंदी कोन कहउचंदी जे संपूर्ण एक नूतन शरीर एई शरीर थिला एक लिंगहीन या एक इडा मा तांकर लेखुचंती तांकर नोट्स एंड गेट रे जे 24 तारिख 1972 रे याक लिंगहीन याक नारी बा पुरुष शरीर नथिला या पतला सुंदर थिला लुमिनस थिला मु देखिली मु एई परी देखा जाउथिली जोटा कि लेखिचंती मदर्स सेंट्रल वॉल्यूम 11 पेज 301 रे पुनी कहउचंती मा नोट्स ऑन दिवरे कहउचंती मा कहउचंती मु चेष्टा करी छी एही भौतिक शरीर को सेही नूतन शरीर रे मिलाई देबा को किंतु मु ए पर्यंत तार उपाय पाइ नहीं माइट कहउचंती मु चेष्टा करी छी एही भौतिक शरीर जो फिजिकल बॉडी थिला से 1972 रे मु सेही नूतन शरीर रे मिलाई देबा को सोई जो अतिमानव शरीर जो शरीर लुमिनस जो शरीर माने पतला जो शरीर लिंग नहीं किंतु मु ए पर्यंत तार उपाय पाइ नहीं पृथ्वी रे एही कार्य केही भी करी करबा पई चेष्टा करि नहंती ए कार्य रे रहस्य भी मते जणा नहीं जानेर 1974 9 प्रकार रे माते पंडित कहउचंती से मा स्थिर करि सारिथिले जेउ मुहूर्त रे अन्य शरीरटी प्रस्तुत होई गला से ताहा मध्ये को चली गले मा मृत्यु वरण करि नहंती से केवल तांको शरीर परिवर्तन करछथि देखंतु भाई बणी माने मा त चली गेले 1973 मसा नोवेम्बर 17 रे माधव पंडित से तांकर लेखिचंती जोटा कि प्रकाशन हे कि हमर जनवरी 1974 9 प्रकाश रे से कहउचंती माधव पंडित कहउचंती मा स्थिर कर सारिथिले जेउ मुहूर्त रे अन्य शरीरटी प्रस्तुत हो गला से ता मध्ये को चली गेले से नूतन शरीर मु मृत्यु वरण करि नहंती मा मृत्यु वरण करि नहंती से केवल तांको शरीर परिवर्तन करछंती सचेतन भावे तांको पूर्ण व्यक्तित्व रक्षा करी से सेही शरीर मध्ये को चली गले शिवरबिंद सूक्ष्म भौतिक जगत रे तांको अतिमानव शरीर रहिचंती पृथ्वी रे प्रथम अतिमानव भावरे भावरे आविर्भाव हेबा पई शिवरबिंद अतिमानव शरीर ओ पार्थिव जगत मध्ये रे एक सेतु भाव को जाउचंती एटे मा कहउचंती जे शिवरबिंद अछंती एवं शिवरबिंद सूक्ष्म भौतिक जगत रे अछंती तांको अतिमानव शरीर तांको अतिमानव शरीर रहिचंती पृथ्वी रे मध्य अतिमानव भावरे आविर्भाव हेबा पई शिवरबिंद अतिमानव शरीर ओ पार्थिव जगत मध्य रे एक सेतु भाग जाउचंती जोटा कि सावित्री कहउची सी इज दी गोल्डन ब्री इज दी वंडरफुल फायर स्वर्णमय सेतु जे बन्ही अनुपम मांको महासमाधि दिवस रे
दिवसरे जेते बळे आमे जानु मदर इंडिया नोव्हेंबर 1973 आमरो जोटा की गोपाल चंद्र महानता को प्रकाश करचंती अनुवाद करचंती से लेखुचंती 1974 जनवरी न प्रकाश रे से कथा लेखुचंती मदर इंडिया रो नोव्हेंबर 1973 इसुरे जहाँ को परवर्ती रे प्रकाश पाइची आम न प्रकाश 1974 यहाँ कोनो भगवान के को पराजय जेतो मां चली गले इते लेखा हिची यहाँ कोनो भगवान करो पराजय यहाँ कोनो भगवान कर पराजय मु पचारली तुमे काहे की तुम सर त्याग कलो सेते बेले आमे समस्त सदा सर्वदा रे रूपांतर पई आमे आशा पोषण करिचु परे जेते बेले ध्यान गृह रे मां को सर पाखरे बसितली से ध्यानस्थ होई अंतर्मुखी होई गले एक सूक्ष्म दर्शन करी मां को देखियो को पाइले से कहउचंती ता परे धीरे धीरे सतेज परी परदार अंतरले तुमे आविर्भूत हलो तुमे कहि चाललो जे मु अछि मु तुमकु सदा सर्वदा सहाय्य करबि ए सृष्टि थिला पर्यंत मु तुमकु सहाय्य करबि तुमे ए पृथ्वी रे अछ तुम शक्ति ए पृथ्वी रे प्लावित होउची एवं तुमे केबे हमकु कहिलो केबे भी आशा हरना विजय सुनिश्चित पराजय नाही एहा मध्य मोर उपलब्धि हला एवं भाई भणी माने शेषरे गुटे कथा कहि रखे मां को कृपारु 15 अगस्त 1973 रे जेते बेले मु 21 वर्ष सुजोग पाइथिली मां को देखिबा पई शेष दर्शन तांकर श्रीउंद आश्रम एवं आश्रम रु फेरला परे 3 मास परे अर्थात सुनिबा को जेतेले ऑल इंडिया रेडियो रे 17 नवंबर 1973 रे पाइली ऑल इंडिया रेडियो रे श्री वल्लभ भाई थांती जे कि पूर्वतन मंत्री संसद से कहले मातृनिवास ध्यान करि फेरिचु 715 रे कहले तुमे जानिछ प्रफुल्ल मां चली गले हठात मो मन भांगी गला जो मां को मु देखि आछि आश्रम रे सेई मां जो मां की अतिमान शक्ति बळ रे अमरत्व पाइबे सेई मां चली गले मो मन किछि मानिला नाही कना सेई समय रे सेठी की त धारणा नथिला एवं सकाळे छुट्टी गली हीराकुद को श्रीम केन्द्र हीराकुद जो हीराकुद केन्द्र रो आमे अनुप्राणित हेचु मां संग कार्य करिया पई सेई हीराकुद रो व्यवस्थापक जे कि हमर थिले मोर बंधु करो बापा भुवनेश्वर दास दिवंगत भुवनेश्वर दास से कहले ना मां काई चली जिवे मां अछंती मां कार्य करिबा पई ए सूक्ष्म शरीर ए स्थूल शरीर छाड़ी चंती तांको कार्य ट्रिपल स्पिरिट हेबा पई मां ए कार्य करचंती शेषरे मु नलिंदा गुतंकर कथाटी पाइली जे प्रकृतरे नलिंदा मध्य सेई कथा कहले जे मां कहिचंती इट इज नॉट द लॉस इट इज द मैनिफेस्टेशन ऑफ द ऑन द डिवाइन मदर यह क्षति नुहे यह है विश्व जनन कर अभिव्यक्ति एवं द ओल्ड वर्ल्ड इज गोइंग डाउन द न्यू वर्ल्ड इज बॉर्न मां कहिथिले इफ एवर आई विल लीव माय बॉडी आई विल बी वन विथ माय हंड्रेड्स ऑफ चिल्ड्रन जेतेबेले मु शरीर को छाड़ी तेबे मु मोर शत शत संतान को सहित एकत्र होई परबी आमको आम पुण्य जगर परम विजय आड़े को नहीं जाऊ भाई भोनी माने सही कृपारो मां देह त्याग करिसंती तार ठीक 16-17 दिन परे मां आमको इपरि भाव प्रेरणा देले जे श्री अरविंद अनुरूप ओडिशार प्रथम साधन पीठ उद्यमान मातृक्षेत्र बाबाजी महाराजंकर आशीर्वाद फल कृषि भित्तिक साधन पीठ एई संबलपुर सहर तेलकणुली दुले देदनपाली स्थित देदनपाली रे आरंभ कलु एवं जो कथाडी प्रकृति रे मां श्रीअंद जो कहउचंती जे मु जो कार्य स्थूल शरीर थिली सूक्ष्म शरीर ता 100 गुण रे कार्य होउची प्रकृति रे आमने बहुत बहुत भाग्यवान जे जीव दशा भितरे मां को पाइचु तांको कार्य करिया पई सुजोग पाइचु तांको संगठन रे शामिल हेबार सुजोग पाइचु तांका कथा सुनिबार सुजोग पाइचु प्रकृति रे याठु बळी आ आनंदर कथा नै बहु जन्मर तपस्या बहु जन्मर साधना बळे रे आमे याको पाइचु तेनु मां को पकरे कृतज्ञ आज सारा विश्व सारा भारत सारा ओडिशा आज श्री अरविंदंकर 150तम जन्मोत्सव पई प्रबल भाव रे आकांक्षा करूची तेनु आमानकर कर्तव्य घरे घरे मां श्रीअंदकर वाणी पहुंचेबा गां गां रे श्रीअंद पाठ्यक्रम करिबा एहु आमर ध्येय एवं दिव्य जन को पाखरे से मोर कृतज्ञता निविड़ करी धरिची रखी हृदय तु चरण यही जीवन तोर मादान तुमर चिर स्मरण थिली मु अलगाई तु लगाई छुटर
Joyma, Joyma, Joyma.